दोस्तों, आपका स्वागत है। और जैसा समाचार मिला कि दक्षिण अफ्रीका के गाम्बिया शहर में 66 बच्चे कुछ खांसी और कफ एंड कोल्ड के सिरप को पीने की वजह से उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने जो है इसके लिए अलर्ट जारी किया है कुछ कफ सिरप्स के लिए। इंडिया में भी ये कफ सिरप काफ़ी यूज़ होते हैं और हरियाणा की कंपनी है मेडन फार्मास्यूटिकल्स जो इसको बनाती है। तो आप लोगों से अपने बच्चों के लिए काफ़ी सावधान होने की ज़रूरत है और जब भी अपने बच्चों को कफ सिरप को आप दें तो काफ़ी सावधानी बरतें। इसमें से प्रोमेथाजिन है जो यूज़ होता है काफ़ी बच्चों में। इसके अलावा कोफेक्स मैलिन कफ सिरप है, मैकॉफ बेबी कफ सिरप है और मैग्रिप एन कोल्ड, ये हरियाणा की कंपनी के द्वारा बनाए जाते हैं और भारत में काफ़ी यूज़ किया जाता है। इसमें प्रोमेथाजिन और इसके अलावा जो है डाई एथाइलिन ग्लाइकॉल और एथाइलिन ग्लाइकॉल जो है यूज़ होता है डाइल्यूएंट के तौर पर। और ये काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिटी क्रिएट करते हैं शरीर में। और बेसिकली फार्मास्यूटिकल जो ग्लिसरीन है उसको डाइल्यूएंट के तौर पर यूज़ करना चाहिए, लेकिन ये लोग जो है काफ़ी चीप जो है सस्ता होने की वजह से डाई एथाइलिन ग्लाइकॉल और एथाइलिन ग्लाइकॉल का यूज़ करते हैं। यह अगर ज़्यादा क्वांटिटी में शरीर में जाता है तो काफ़ी टॉक्सिटी क्रिएट करता है, जिसमें जो है न्यूरोलॉजिकल टॉक्सिटी है, एब्डोमिनल पेन है, वोमिटिंग है, डायरिया है, हेडेक है और फेटल में आ जाएगा आपका। लास्ट में किडनी डिजीज़ेज़ हो जाती हैं, किडनी फेलियर का चांसेस हो जाता है, जिससे बच्चों में डेथ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप जब भी अपने बच्चों को ये कफ सिरप का इस्तेमाल को डॉक्टर सजेस्ट करें तो आप सावधानी से ध्यान से दें कि ये कफ सिरप कभी उसमें तो दिए नहीं जा रहे हैं। बाकी धन्यवाद।